مجھے معلوم ہے تمہارے نام سے منسوب ہیں ٹوٹے ہوئے سورج چٹکتا چاند تارا آتما کرتی بھری رائیں سلگتے کھیل کے میدان روتی کیرتی مائیں مجھے معلوم ہے چاروں طرف جو یہ تباہی ہے حکومت میں سیاست کے تماشے کی گواہی ہے مجھے معلوم ہے چاروں طرف جو یہ تباہی ہے حکومت میں سیاست کے تماشے کی گواہی ہے تمہیں ہندو کی چاہت ہے نہ مسلم سے عداوت ہے تمہیں ہندو کی چاہت ہے نہ مسلم سے عداوت ہے تمہارا دھرم صدیوں سے تجارت ہے تمہیں ہندو کی چاہت ہے نہ مسلم سے عداوت ہے تمہارا دھرم صدیوں سے تجارت ہے مجھے معلوم ہے لیکن تم نے مجرم قوم کیسی ہے مجھے معلوم ہے لیکن تمہیں مجرم کہوں کیسے عدالت میں تمہارے جرم کو ثابت کروں کیسے تمہاری جیب میں خنجر نہ ہاتھوں میں کوئی بم تھا تمہارے رب سے تم مریادہ پرشوتم کا پرچم نظم سنائی تو مجھے لگا کہ نظم سنائی جا سکتی بہت چھوٹی سی نظم ہے اور دو پیڑھیوں کے درمیان شریر زیادہ اس کا مان کہ سنو کل تمہیں ہم نے مدراس تحسین اوباش لوگوں کے ہم راہ کے سنو کل تمہیں ہم نے مدراس کیفی میں اوباش لوگوں کے ہمراہ دیکھا اس سب لڑکیاں تو چلن تھی جنہیں تم سلیقے سے کافی کے کب دے رہے تھے بہت فوش اور مختصر ناشتہ ہو کہ جس کے ریکارڈوں کی کھٹیا تھنوں پر تھرکتی مچلتی ہوئی لڑکیوں نے تمہیں اپنی باہوں کی جنت میں رکھا بہت دکھ ہوا تم نے ہوٹل میں کمرہ کرائے پہ لے کر ان آواش لوگوں اور ان لڑکیوں کے ہجوم ایک طرف میں کئی رات تک جشن صحبا منایا بہت دکھ ہوا خاندانی شرافت بزرگوں کی باقی سجیلی وجاہت کو تم نے سریا کیوں رو ڈالا اور نظم اب موڑ ہے اس کا کہ سنو کل تمہیں ہم نے مدراس کہتی میں آواش لوگوں کے ہمراہ دیکھا وہ سب لڑکیاں پر چلن تھی جنہیں تم سلیقے سے کافی کی کر دے رہے تھے بہت خوش اور مختصر ناشتہ ہو کہ جس کے ریکارڈوں کی گھٹیا دھنوں پر تھرکتی مچلتی ہوئی لڑکیوں نے تمہیں اپنے باہوں کی جنت میں رکھا بہت دکھ ہوا تم نے ہوٹل میں کمرہ کرائے پہ لے کر ان آواش لوگوں اور ان لڑکیوں کے ہجوم ایک طرف میں کئی رات تک جشن صحبا منایا سلیقہ جو ہوتا تمہیں لذشوں کا سلیقہ جو ہوتا تمہیں لذشوں کا تو اپنے بزرگوں کی مانا تم بھی گھروں میں کنیزوں سے پہلے سے جانا سلیقہ جو ہوتا تمہیں لذشوں کا تو اپنے بزرگوں کی مانا تم بھی گھروں میں کنیزوں سے پہلے سے جاتے بھائی شرطی تھی حویلی میں ہر شر کبھی رنگ سلتا کبھی جان چلتے اور سلیقہ جو ہوتا تمہیں لذشوں کا تو یوں خاندانی شرافت وجاہت نہ مٹی میں ملتی نہ بتا آپ ایک ہم تیری عورتوں پر پتا ہم تیری عورتوں پر پتا ہو حسرت محل یہاں ہو بنا دوست تو
जिस तरह से पर्सनलाइज रहा है एनसाइज रहा है नौ तिनकों की लुकाती सी बले रात गए नौ तिनकों की लुकाती सी बले रात गए मौजे शहरू तेरा भाग जले नौ तिनकों की लुकाती सी बले रात लुकाती मतलब ऊंचा नौ तिनकों की लुकाती सी बले रात गए मौजे शहरू तेरा भाग जले रात गए रोज शब का तेरे बाद रोज शब का तेरे बाद एक सुर ऐसा उतरा रोज शब का तेरे बाद एक सुर ऐसा उतरा रात होती है मगर दिन न ढले रात गए रोज शब का तेरे बाद एक सुर ऐसा उतरा एक सुर ऐसा उतरा रात रात होती है मगर दिन न ढले रात गए एक उठती हुई आवाज एक परिंदा एक उठती हुई आवाज नवा का लहरा एक उठती हुई आवाज नवा का लहरा और पंख फैलाए तेरा रूप छले एक उठती हुई आवाज एक उठती हुई आवाज नवा का लहरा पंख फैलाए तेरा रूप छले रात गए और सीढ़ियां चौकी मेरे घर की सीढ़ियां चौकी मेरे घर की कभी अनहदे सीढ़ियां चौकी मेरे घर की कहीं अनहद में कोई दस्तक सी मेरे दिल को मले सीढ़ियां चौकी मेरे घर की सीढ़ियां चौकी मेरे घर की कहीं अनहद में कहीं अनहद में कोई दस्तक सी मेरे दिल को मले कमरे कमरे में रजत रात को दमकाती कमरे मतलब चांदी जैसी है चांदी जैसी कमरे कमरे में रजत रात को दमकाती हुई सिलबिली सावली परछाई चले कमरे कमरे में रजत रात को दमकाती हुई रजत रात को दमकाती हुई सिलबिली सावली परछाई चले आस गए और यासमी तन की पवन यासमी तन की पवन मेरी नजर पर निर्लज यासमी तन की पवन मेरी नजर पर निर्लज और पहलू में मेरा नाम बने रात यासमी तन की खबर मेरी नजर
हकीकत पर निर्लज या तो वो आलम है या असली तन की खबर मेरी नजर पर निर्लज यासनी तन की पवन मेरी नजर पर निर्लज और पहलू भी मेरा नाम न ले रहा और पहलू ये और पहलू में मेरा नाम न ले रहा तेरे जानू पे मेरा सर तेरे जानू पे मेरा सर मेरे सर पर रहा सो रहे खाब हो या दर कहीं चुपचाप तुझने जो रात चले मुझने जले लम से आगोश में आ लम से तसव्वुर से न छल लम से आगोश में आ लम्चे तसव्वुर च न छल उफ को हासा तेरे आंचल के तले लम्चे आगोश में आ लम्चे तसव्वुर च न छल उफ को हासा तेरे आंचल के तले शब के सुनसान किनारों से शब के सुनसान किनारों से शहाब उसकी पुकार आगे दिखेगा शब के सुनसान उभर आई कांच भागे ने कठमंडू में लुभाई भागे ने कठमंडू में लुभाई इस चौकन को शुद्ध ठीक कर दे मैं मिस्त्री पे धागे छाप इस चौकन को शुद्ध ठीक कर दे मैं मारे नहीं पतित पावन न्यूटी राय न्यूटी तट राय देश भगत है सिराज और टीपू देश भगत है सिराज और टीपू पहली तलवार इनकी आखू देश भगत है सिराज और टीपू पहली तलवार इनकी आखू अरे दोनों बोल रहे हैं उर्दू दोनों बोल रहे हैं उर्दू नाना राव जी ले जाए उनको जय श्री सेना जय मारे भाई मैया जय श्री सेना जय श्री सेना जय आनंद मारे भाई मरियाना मीठू चक्र राय और है जो पस्ती है हुलिया आली शान बनाए घूम रहा है जो बस्ती में हुलिया आली शान बनाए मेरी फसलों की कतरन से उसने भी दीवान बनाया घूम रहा है जो बस्ती में हुलिया आली शान बनाए मेरी फसलों की कतरन से उसने भी दीवान बनाया और इस दुनिया में चांद सितारे छुप कर गढ़ने पड़ते हैं इस दुनिया में चांद सितारे छुप कर गढ़ने पड़ते हैं अलबत्ता जिसका जी चाहे रात अलग बनाए इस दुनिया में चांद सितारे छुप कर गढ़ने पड़ते हैं अलबत्ता जिसका जी चाहे रात अलम हैरान बनाए और ये कहते कि फिर मैंने बादल से पूछा ऐंडे ऐंडे फिरते हो फिर मैंने बादल से पूछा ऐंडे ऐंडे फिरते हो अब के कितने बंजर का कितने रेगिस्तान मैंने बादल से पूछा ऐडे ऐडे फिरते हो अब के कितने बंजर का कितने रेगिस्तान बनाए अब के कितने बंजर काले कितने रेगिस्तान बनाए और पहला पत्थर तूने मारा मासूमी के दावे पर पहला पत्थर तूने मारा मासूमी के दावे पर
तू भी अंदर से पत्थर है, रब तुझको इंसान बना। पहला पत्थर तूने मारा मासूमी के दावे पर, तू भी अंदर से पत्थर है, रब तुझको इंसान बनाए। और वैसे हम दोनों मुखलिस थे अपने अपने कामों में, वैसे हम दोनों मुखलिस थे अपने अपने कामों में, तुमने दीवारें ऊंची हमने रोशन दान। वैसे हम दोनों मुखलिस थे अपने अपने कामों में, तुमने दीवारें ऊंची हमने रोशन दान बनाए। और शेर देखिए, बहुत अलग शेर है कि काली चादर पर बैठा हूं मैं चूने के थप्पे सा, काली चादर पर बैठा हूँ मैं चूने के थप्पे सा, नामी लोगों का मजमा है क्या कोई पहचान। काली चादर पर बैठा हूँ मैं चूने के थप्पे सा, नामी लोगों का मजमा है क्या कोई पहचान बनाए। और उतनी ही जिद हमको भी थी आग लगाने वालों से, उतनी ही जिद हमको भी थी आग लगाने वालों से, जलने वाली हर बस्ती में घर रखकर इम्कान बनाए। उतनी ही जिद हमको भी थी आग लगाने वालों से, जलने वाली हर बस्ती में घर रखकर इम्कान बनाए। शुक्रिया। और आप लिए खतरा बने हुए हैं, मैं तालियों के शोर में उस नाम को आवाज दे रहा हूं जिसने अपनी तमाम मजबूरियों के बावजूद हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन के करेक्टर के सेकुलरिज्म की हिफाजत की, उससे मोहब्बत की, और यही उनकी शायरी की शराफत भी है, नजाकत भी है, लताफत भी है। तो जिन लोगों के लिए मैंने जिंदगी भर जो लिखा आज जो सुना नहीं पा रहा, बड़ा अफसोस, फिर भी कोशिश करूंगा। वैसे बिजलियों से खेलता हूं, बिजलियों से खेलता हूं, नदी का झेलता हूं, बिजलियों से खेला नदी का झेलना। देखिए, हमारे देश की हजारों वर्ष पुरानी बीमारी का इलाज तरह तरह से किया जा रहा है। एक इलाज हमारी पार्टी के पास भी है, चार पंक्तियों में आप लोगों से पहुंचाना चाहता हूं कि मरहम से क्या होगा, मरहम से क्या होगा, ये थोड़ा नाकुर मरे क्या हो, बेपोड़ा नाजूरी है, अब तो इसकी चीर फाड़ करना मजबूरी है। मरे क्या हो, ये पोड़ा नाजूरी है, अब तो इसकी चीर फाड़ करना मजबूरी है। अब तुम कहो, अब तुम कहो कि ये तो हिंसा है, अब तुम ये कहो कि ये तो हिंसा है, बहुत मरहम से क्या होगा, करना मजबूरी है। और एक बहुत छोटा सा गीत, सचमुच सचमुच बहुत देर तक सोए, सचमुच बहुत देर तक सोए, इधर यहां से उधर वहां तक, किधर यहां से उधर वहां तक, धूप चढ़ गई कहां कहां तक, किधर यहां से उधर वहां तक, धूप चढ़ गई कहां कहां तक, लोगों ने सीची फुलवा ली, लोगों ने सीची फुलवा ली, तुमने अंतर बिगड़ गए। सच में बहुत देर तक, सच में बहुत देर तक, इधर यहां से उधर कहां तक, धूप चढ़ गई कहां कहां तक, लोगों ने सींची फुलवा ली, तुमने अब तक बीज न बोए।
सके बहुत देर तक सोए दुनिया जगा जगा कर हारी दुनिया जगा जगा कर हारी कैसी कैसी नींद तुम्हारी लोगों की चुकी उड़ान लोगों की भरत की उड़ान तुमने सब सकल उड़ गए सके बहुत देर तक सोए सके बहुत देर तक सोए जिनको जिनको कल की फिक्र नहीं है जिनको कल की फिक्र नहीं है उनका आगे फिक्र नहीं है।